इस नादान पपी से खेलते खेलते अपने मालिक का रेडियो टूट जाता है। जब ये मालिक को पता चला तो वो काफी गुस्से में था। उसने पपी की माँ को अपना टूटा हुआ रेडियो दिखाया। पपी अपनी गलती के लिए शर्मिंदा था, लेकिन मालिक उसे सबक सिखाना चाहता था, इसलिए वो एक चप्पल लेकर आता है कि तभी माँ ने अपने बच्चे को बचाने के लिए अपना पंजा उठाया और अपने पिल्ले को गले से लगा लिया, जैसे कि वो कहना चाहती हो, मालिक इसे माफ कर दीजिए, सजा मुझे दीजिए। सच में एक माँ ही होती है जो हर स्थिति में अपने बच्चे के साथ खड़ी रहती है। अगर आप सहमत हो तो इस वीडियो को लाइक